तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं वो आपको जल्द से जल्द मिल सके। फ्रेंड्स, जब भी हमारी घर की डोरबेल ख़राब हो जाती है तो हमको उसको रिप्लेस कराने के लिए किसी इलेक्ट्रिशियन को बुलाना पड़ता है जो करीब 100 से 200 के बीच में चार्ज करता है। फ्रेंड्स, अगर हम वायरलेस डोरबेल लेते हैं तो इसको इंस्टॉल करने के लिए हमको किसी भी इलेक्ट्रिशियन की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना ही स्विच और डोरबेल के बीच किसी भी वायर का कनेक्शन करना होता है। ये बहुत ही सिंपल है। ये डोरबेल, वायरलेस डोरबेल, रिमोट कंट्रोल वायर डोरबेल आपको अमेज़ॉन या ईबे दोनों जगह कहीं से भी आप ख़रीद सकते हैं। ये दोनों जगह अवेलेबल है। फ्रेंड्स, ये हमारी डोरबेल है वायरलेस। ये यहाँ पर 1.5 वोल्ट के 2 पेंसिल सेल लगते हैं इसमें, और ये किसी भी घर के अंदर कहीं पर भी आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर हुक लगाने के लिए एक होल दिया हुआ है जिसको आप कहीं भी दीवार में एक कील गाड़ के लगा सकते हैं। इसमें 1.5 वोल्ट के 2 सेल लगेंगे। फ्रेंड्स, इसमें मैं सेल लगा देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें दोनों सेल लगा दिए और इसका एक मैनुअल स्विच है जिसको आप इसी से प्रेस करके भी चेक कर सकते हैं। ये देखिए, ये इसका मैनुअल। फ्रेंड्स, ये इसका रिमोट कंट्रोल है जिसमें ये यहाँ पे स्टिक लगा हुआ है, एडेसिव लगा हुआ है, इसको हटा के आप अपने घर के बाहर डोर पे कहीं पे भी चिपका सकते हैं। इन दोनों के बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है। फ्रेंड्स, मैं इसमें बता देता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये इसका रिमोट कंट्रोल है। इसमें 12 वोल्ट का 27 एम्पियर का एक सेल लगता है छोटा। ये फ्रेंड्स, ये 12 वोल्ट 27 एम्पियर का सेल है। फ्रेंड्स, ये देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा 12 वोल्ट 27 एम्पियर का। ये रिमोट कंट्रोल में लगता है, यहाँ पे लग जाएगा। ये देखिए, इसमें लग गया है और इसको आप बंद करके इस पेपर को हटा के आप अपने डोर पे या वॉल पे आप चिपका देंगे। इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है। फ्रेंड्स, अब देखिए, ये मेरे रिमोट और ये मेरे डोरबेल के बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है, कोई भी तार नहीं है। अब फ्रेंड्स, मैं इसको प्रेस करता हूँ, मैं अपने स्विच को प्रेस करता हूँ। ये देखिए, बजने लगी। देखिए, फिर से मैं प्रेस करता हूँ। फ्रेंड्स, ये मेरे डोरबेल और रिमोट के बीच में कोई भी वायरिंग नहीं है। जितने में आप इलेक्ट्रिशियन को बुला के अपने डोरबेल को रिप्लेस कराते हैं या ख़राब होने पे बदलते हैं, उतने की डोरबेल मिल जाएगी। ये करीब 200 या 250 के आसपास ये आपको डोरबेल मिल जाएगी। इसमें आपको कोई भी कनेक्शन नहीं करना। डोरबेल स्विच से डोरबेल के बीच में जो भी तार लगता है वो उसकी भी बचत आपकी हो जाएगी।